अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं वकील हमज़ा और आज का मैं ब्लॉग बनाने जा रहा हूं अपने गोट फार्म पे। मैंने कहा आज आप लोगों को गोट फार्म का विजिट करवाया जाए और मैं रास्ते में पहुंच चुका, पास में ही है हमारा गोट फार्म। ये देख सकते हैं आप, रास्ते में पहुंच चुका हूँ। वेलकम बैक गाइस, मैं पहुंच चुका हूं अपने गोट फार्म पे। ये आप देख सकते हैं हमारे पास हर किस्म की गोट है। ये देख सकते हैं माशाल्लाह हर किस्म की गोट है हमारे पास। गाइस ये देख सकते हैं, ये मेरी है छोटी सी मेमी। मानो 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 मानो। गाइस इसकी बहन जो थी ना 5 दिन की, वो हमने 25,000 की सेल की थी। ठीक है, आप देख सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। ये देख, इसकी बहन हमने 25,000 की सेल की थी। अब ये तो माशाल्लाह जो है ना 35,000 की ये अभी भी सेल होती है। और साथ में ये भी है, इसकी बहन है। ये देख सकते हैं माशाल्लाह, ये वाइट कलर की है और वो है ब्लैक कलर की। और ये जो हमारी गोट्स हैं ये हम फार सेल भी करते हैं। अगर किसी भाई को ज़रूरत होगी तो मैं नीचे हर किस्म की हमारे पास है गोट्स। ये देख सकते हैं, ये देख सकते ये गाइस, ये हमने ये जो है ना ये गोट्स जो हैं ये मंगाई थी डेरा गाजी खां से ऑनलाइन। ये देख सकते हैं, ये हमने ऑनलाइन मंगाई थी आज से 1 साल पहले। उनका कहना था कि ये 3-3 बच्चे भी देती हैं और 4-4 भी। जब से हमारे पास आई है, हमारे पास तो एक एक ही दिया है। वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये हमने ली थी, ये 10 बकरियाँ ली थी, जिनमें से हमारे पास अब 6 रह गई हैं। ठीक है, ये देख सकते हैं 6 रह गई हैं। और इनका जो है, इनका बच्चा जो है जो छोटे छोटे, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह के हैं। ये देख सकते हैं, ये इस कलर के हैं। ये देखें इस कलर के ये बच्चे हैं। ये देख, उनका कहना था कि ये 4-4 5-5 बच्चे देती हैं, पर इधर एक ने 2 दिए थे, एक ने 1। और गाइस माशाल्लाह ये देख सकते हैं हमारा ये छोटा ब्रीडर है, ये बर्बरी। ये माशाल्लाह हरन के क्रॉस का है। और ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं गाइस, इसका 1 लाख लग गया है हमको, पर हमने सेल नहीं किया। ठीक है, ये देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है इसके बच्चे भी। मैं आगे इसकी बहनें आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं इसकी बहनें यहाँ पर ही हैं। 1 मिनट में आपको दिखाता हूँ इसकी बहनें। ये है, एक ये है उनमें से, ये देख सकते हैं माशाल्लाह। और भी हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं उनमें से एक ये है और इनमें से एक ये है। ये आप देख सकते हैं गाइस। और अब मैं आपको दिखाता हूँ जो हमने डेरा गाजी खां से ऑनलाइन गोट्स मंगाई थी, उनमें से एक ये हो गई है। ये देख सकते हैं। और दूसरी ये है और तीसरे वाली ये है, तीसरे नंबर पर ये है। एक ये बैठी हुई है और ये इसके साथ इसका बच्चा बैठा है।
देख सकते हैं, ये इसका बच्चा है साथ में, जो हमने डेरा गाजी खान से मंगाई थी। ठीक है, और एक ये देख सकते हैं माशाल्लाह, एक ये इनमें से। और गाइस हमारे पास सब नस्ल की बकरियाँ हैं, ये देख सकते हैं आप, हर किस्म की माशाल्लाह, बड़ी भी हैं, ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये भी देख सकते हैं, और ये भी देख सकते हैं। माशाल्लाह हर किस्म के है, और फार सेल भी हैं, तो ज़रूरत हो वो उस पर कॉल कर ले। और ये देख, ये है, ये भी है, इनमें से ये है गाइस। उसके साथ साथ हमने काफ़ी शौक किए हुए हैं, ये देख सकते हैं, साथ में मुर्गियाँ भी हैं, उनके बच्चे हैं, ये देखें, ये मुर्गियाँ और उनके बच्चे, और भी बहुत ज़्यादा मुर्गियाँ हैं हमारे पास, ये देखें, ये देख सकते हैं, और ये देख सकते हैं, ये भी मुर्गियाँ हैं हमारे पास, ये मुर्गा है बड़ा, ये मुर्गियाँ साथ, और साथ में हमारे पास ये पिजन भी है, ये हमारे वर्कर को बहुत ज़्यादा लेकर आया है, वो उसको शौक है। और ये देख सकते हैं, ये देखें, अब मैं गाइस जा रहा हूँ वापस, और रास्ते में मैं आपको बड़ा ब्रीडर नहीं था दिखाया, वो दिखाता हूँ। वो मेरे मामू के पास है, उनके फार्म में है वो मैं आपको दिखा। मैं पहुँच चुका हूँ, और ये क्या आप देख सकते हैं, ये है हमारा बड़ा ब्रीडर, देख सकते हैं माशाल्लाह। ये हमने जमालपुर से मंगाया था, ये देख सकते हैं। और आई होप सो आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा होगा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप किसी न्यू यूट्यूबर के चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो वो फिर उसका दिल खुश हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से उसको हर वक्त यही होता है कि अपनी ऑडियंस के लिए अच्छी से अच्छे एंटरटेनमेंट करे और अच्छे से अच्छा व्लॉग बनाए, ठीक है। और आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें तो आपके लिए इससे भी अच्छा व्लॉग हम बनाएंगे, ठीक है। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।